You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. पूरा जिम खाली है यहाँ पर, जिम के अंदर कोई भी नहीं, तो मैंने सोचा नहीं था आज ब्लॉग बनाऊंगा, लेकिन पूरा जिम खाली है अभी, कोई भी नहीं है, मैं अकेला हूँ जिम में। तो अभी देखता हूँ, चेस्ट वर्कआउट कर रहा हूँ, तो आज ब्लॉग बना लेता हूँ उसका। तो चलिए चेस्ट वर्कआउट करते हैं। Must be kidding, think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. No, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? अभी मेरा normal warm up खत्म हो गया और अभी मैं chest का warm up start कर रहा हूँ, तो अभी start करूँगा मैं flat bench से, क्योंकि ये क्या है, मुझे बहुत अच्छा इफेक्ट दे दी ये एक्सरसाइज, तो अभी मैं इससे स्टार्ट कर रहा हूं। Make it soon and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. मैंने एक वार्म अप सेट लगा लिया है और अभी एक और लगाऊंगा, उसके बाद में अपना वर्किंग सेट लूंगा। तो अभी मैं जल्दी से अपना वार्म अप खत्म कर देता हूँ, बाद में वर्किंग सेट लेता हूँ। तो अभी मेरा वार्म अप खत्म हो गया है और अभी मैं वर्किंग सेट लेने के लिए जा रहा हूँ। तो आज मैं हैवी टू लाइट बना रहा हूँ, तो पहले सेट में रखूँगा हैवी, बाद में You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. No, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. लेकिन अभी 9 सेट ही निकले, लेकिन कोई बात नहीं, सपोर्ट के बिना इतना भी लग गया वो मेरे लिए अच्छा है, क्योंकि इसके पहले जब मैंने लगाया था तो मैं सेल्फ 6 रेप्स ही निकल पाया था, बाद में मैंने सपोर्ट लिया था, अभी ये स्ट्रेंथ आ गई मेरी अच्छी खासी। तो अभी मैं ये जो सेट लगाने लेके जा रहा हूँ, तो उसके अंदर मैं क्या करूँगा, मेरा मैक्सिमम ट्राई करूँगा कि जितने भी रेप निकले तो पूरे का पूरा ट्राई करूँगा कि मैं 10 निकले तो 10, 15 निकले तो 15 रेप निकालने का ट्राई करता हूँ, क्योंकि अभी क्या मैं लाइट वेट से लगाऊँगा, तो ट्राई करूँगा कि 15-18 तो निकल ही जाए। Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back? एक्सरसाइज खत्म हो गई है, तो मैंने फ्लैट बेंच के अंदर कितने 5 सेट लिए थे, क्योंकि क्या है मुझे ये सबसे ज़्यादा इफेक्टिव एक्सरसाइज लगती है, तो मैं इसके 5 सेट लेता हूँ पहले, क्योंकि वार्म अप भी करता हूँ, बाद में 5 सेट लगा लूँ, तो क्या है चेस्ट अच्छे से वार्म अप भी हो जाती है और पंप भी हो जाती है पहले से, तो बाद में दूसरी एक्सरसाइज करने में प्रॉब्लम नहीं होता है। तो अभी अपनी एक एक्सरसाइज ख़त्म हो गई, अभी इसके बाद मैं लगाऊंगा मशीन प्रेस, तो उसमें मैं क्या करूँगा, 2 सेट ही लगाऊँगा, लेकिन उसके अंदर ड्रॉप सेट लगाऊँ। तो तो अभी मेरी टोटल जो एक्सरसाइज खत्म हो गई है, ड्रॉप सेट भी लगा दिया और मैं पूरा भीग चुका हूँ अभी पसीने से, कैमरे में नहीं देख रहा है क्योंकि ब्राइटनेस ठीक से नहीं हो रही है, और पंप भी बहुत अच्छा आ गया है चेस्ट के अंदर। Oh, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. तो अभी मैं तीसरी एक्सरसाइज स्टार्ट करने के लिए जा रहा हूँ, तो तीसरी एक्सरसाइज में मैं अपना क्या है सीटेड फ्लैश लगाने रहा हूँ। तो क्या है कि खड़े होकर जो फ्लाई लगाते हैं उसके अंदर
अपर चेस्ट और लोअर चेस्ट आती है, इसमें भी आती है, लेकिन क्या उसके अंदर बाद में अपनी बैक के अंदर भी इंजरी हो सकती है लोड बढ़ने के ऊपर। तो अभी मैं कैसे मेरी बैक पेन कर रही थी सही जो You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power you're as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it. But you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you? एक्सरसाइज मैंने लगाई तो उसके अंदर क्या है कि हम सीट के ऊपर बैठे हुए हो तो बॉडी में कोई चीटिंग नहीं कर पाते, पूरे का पूरा लोड चेस्ट पे ही आता है। खड़े होकर लगा दिया तो क्या ऐसे ऐसे करके पूरा शोल्डर पे भी आता है, बाद में बैक पे भी आता है। तो ये वाले को एक्सरसाइज बहुत अच्छा है, आप लोग भी ट्राई करके देखना। तो अभी मेरी लोअर और मिड चेस्ट तो वर्कआउट हो गया है, तो अभी अपर चेस्ट रह जाती है, तो उसके लिए मैं इंक्लाइन प्रेस लगाऊंगा, तो वो बहुत इफेक्टिव है। तो उसके लिए अपर चेस्ट लगानी है आपको, तो उसमें इंक्लाइन डंबल प्रेस लगाइए तो वो बहुत ही अच्छी है। तो इस इंक्लाइन प्रेस के अंदर आपको शोल्डर इंजरी भी हो सकती है, तो उसके लिए क्या ऐसे आप अगर बाहर से लगाओगे तो आपको शोल्डर इंजरी हो सकती है। तो उसके लिए एक काम करिए कि इस हाथ को ऐसा थोड़ा अंदर रोटेट करके बाद में प्रेस कीजिए, तो क्या आपको शोल्डर इंजरी के चांस बहुत ही कम हो जाएंगे। तो अभी बस आज अपना चेस्ट वर्कआउट यहीं पे ख़त्म करते हैं, तो आज चेस्ट वर्कआउट में नहीं करता हूँ, एक्सरसाइज किए लेकिन वो अभी डाली नहीं है। तो अभी चेस्ट वर्कआउट तो ख़त्म हो गया, तो थोड़ा बहुत मैं ट्राइसेप का वर्कआउट भी कर लेता हूँ। तो अभी आज के व्लॉग में इतना ही रखते हैं, सो थैंक यू फॉर वॉचिंग माई व्लॉग एंड डू नॉट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। Never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo.